उत्तर कन्नड़ा में हुकूमत से जारी किए जाने वाले मुख्तलिफ दस्तावेजात में माहीगिरी से जुड़े मोगेर तबके को पसमानदा जात की फहरिस्त से निकाल कर ग्रुप वन में शामिल किए जाने के खिलाफ आज भटकल में सैकड़ों लोगों ने सड़क पर उतर कर एहतजाज किया और मोगेर तबके के लोगों को पसमानदा जात यानी शेड्यूल कास्ट में ही दोबारा शामिल किए जाने और पुराने स्टेटस को ही बहाल करने का मुतालबा किया गया। एहतजाजियों की माने तो पिछले कई बरसों से मोगेर को पसमानदा यानी एससी में ही शुमार करके हुकूमत की जानिब से कास्ट इनकम और दीगर सर्टिफिकेट्स जारी की जा रही थी, लेकिन 10-12 साल कबल येडियुरप्पा सरकार के दौरान मोगेर को पसमानदा जात में शामिल करने के सिलसिले को रोक दिया गया था, जिससे वो कई सहूलियात और रिजर्वेशन वगैरह से महरूम हो रहे हैं। मामले को लेकर कर्नाटक हुकूमत हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में भी शिकायत और अर्जी दाखिल करके कानूनी जंग लड़ी जा रही है, लेकिन अदालत का हतमी फैसला आने से पहले ही हुकूमत की जानिब से जारी किए जाने वाले दस्तावेजात में मुंगेर को ग्रुप वन में शामिल किया जा रहा है, जो हमें हर किस मंजूर नहीं है। यही वजह है कि मुतअद्दिद बार मेमोरेंडम और एहतजाज के बाद भी मसले का हल नहीं हो पाया, तो आज हजारों लोग सड़क पर उतर आए और करीब 4 किलोमीटर तवील भटकल वेंटापुर से मिनी विधान सौधा तक पैदल मार्च करके इंसाफ का मुतालबा किया गया। रैली में भटकल के साबिक रुकन असेंबली और साबिक वजीर खजाना यसीम याहिया के हक में नारेबाजी की गई, जिन्होंने अपने दौर और मियाद में मोगेर को पसमानदा जात में शामिल करके उन्हें राहत पहुंचाई थी, लेकिन अब जब मोगेर को पसमानदा तबके का दर्जा नहीं दिया जा रहा है तो इंतजामिया के खिलाफ मुजाहिरीन ने सख्त नाराजगी और गम गुस्से का इजहार करते मिनी विधान सौधा के बाहर कुछ देर के लिए नेशनल हाईवे 66 को जाम किया और डीसी को मौके पर पहुंचने की जिद पर अड़ गए, जिसके बाद पुलिस की जानिब से अपील करने पर विधान सौधा के इहाते में पहुँच कर लोगों ने धरना दिया। Since 1978 up to 2005, we are availing the benefit. We are getting the caste certificate. We are getting the benefit of scheduled caste and scheduled caste benefit without any interest. But in the year of 2008, without any valid reason, Karnataka government has stopped for issuing a caste certificate as well as providing a benefit under scheduled caste. So against the decision of the Karnataka government, we moved a writ petition before the High Court of Karnataka, and High Court of Karnataka, after perusing every evidence, every materials that has been placed before the High Court, High Court has given a verdict in favour of Uttarakhand Mogher, saying that Uttarakhand Moghers are coming under scheduled caste and they are entitled for the benefit of scheduled caste. And even High Court of Karnataka has observed that the Uttarakhand Moghers are getting very difficult in order to avail a benefit, and if this particular things are continued, it will be a very serious. In that particular observation, they have given a verdict in favor of us. Instead of implementing the order of the Honorable High Court, the Karnataka government has prepared a special leave petition before the Supreme Court of India, and Honorable Supreme Court of India has sent a particular notice to the a National Commission for Scheduled Caste and Scheduled Tribes to verify and ascertain that whether a Uttarakhand Moghers are come under a scheduled caste or not. As per the direction of the Honorable Supreme Court, the National Commission for Scheduled Caste and Scheduled Tribes, after perusing all the documents and providing an opportunity to both the government as well as Uttarakhand Moghers, they have come to a conclusion and submitted a report saying that Uttarakhand Moghers are come under a scheduled caste, and the decision given by the High Court of Karnataka should be implemented. So accordingly, the Honorable Supreme Court of India was pleased to dismiss the special leave petition filed by the Karnataka government. In spite of that, Karnataka government is not issuing a caste certificate and not providing any benefit under a scheduled caste to the
Uttarakhand Mogers. So against the decision of the Honorable Karnataka government, we are conducting a protest, and this protest will be continued till we are getting justice. एहतजाजी रैली के दौरान एक शख्स जमरुद्दीन सर्कल के ऊपर चढ़कर पॉइजन पीकर खुदकुशी करने की भी कोशिश की, जिसे मौके पर मौजूद लोगों ने ही नाकाम बनाकर पॉइजन को जाया करके मुतालका शख्स को नीचे उतार दिया। जबकि एहतजाज में शामिल कई खवातीन भी पॉइजन की बोतलें और गले में डालने के लिए रस्सी उठाए भी नजर आई, जो इंसाफ न मिलने पर खुदकुशी का इंतजार दे रही थी। मुजाहिरीन की मांग पर कारवार से एडिशनल डिप्टी कमिश्नर राजीव मोगवीर मिनी विधानसभा पहुंचे और भटकल असिस्टेंट कमिश्नर ममता देवी की मौजूदगी में एहतजाजियों से मेमोरेंडम हासिल करते हुए आला हुकाम तक पैगाम पहुंचाने की यकीन दहानी कराई। लेकिन मुजाहिरीन की जानिब से मुतालबात पूरे किए जाने तक मिनी विधानसभा में ही धरने पर बैठने का ऐलान किया गया। एहतजाज में साबिक रुकन असेंबली मंगल वेदिया और रामा मोगेर समेत मुतादिद लीडरान भी शामिल रहे। सैकड़ों मुजाहिरीन के मद्देनजर पुलिस की जानिब से भी सिक्योरिटी और तहफ्फुज़ का सख्त बंदोबस्त किया गया था। वेंकटापुर से मिनी विधानसभा तक मुनज्जम तरीके से बैरिकेडिंग के जरिए ट्रैफिक निजाम को भी काबू में करते हुए सवारियों की आमदोरफ्त के लिए रास्ता हमवार किया गया था। अब मुजाहिरीन तालुका मिनी विधानसभा में कब तक धरने पर बैठेंगे और कब उनकी मांगे पूरी की जाएंगी, ये देखना अहम होगा। ब्यूरो रिपोर्ट, साहिल ऑनलाइन न्यूज।